तुम्हारा नाम पुकार लिया गया है। अगर अभी तुम्हारी सांस रुक जाए तो क्या तुम तैयार हो? फोन हाथ में रहेगा लेकिन जवाब देने वाला कोई नहीं होगा। दुनिया में तुम बहस कर लेते हो लेकिन उस दिन तुम्हारे कर्म बोलेंगे। हर छुपा गुनाह, हर टाली हुई नमाज, सब सामने आ जाएगा। आज भी वक्त है, खुद को बदल लो, क्योंकि जब असली फैसला आएगा तो एक ही शब्द होगा, हमेशा। सच सुनना है तो चैनल को सब्सक्राइब करो।